लोगों को 2023 मॉडल होंडा CG 125 की साउंड टेस्ट, इसकी आवाज़ कैसी लगी आप लोगों ने कमेंट में मुझे लाजमी बताना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद ज़िया और आप देख रहे हैं, आप क्या देख रहे हैं? वेला चौधरी यूट्यूब चैनल, ठीक है ना। आज मैं जा रहा हूँ की करावन, पता तुहानू? आज मैं जा रहा हूँ अब देखो बाल कटम करावन, ठीक है। ये देखो दाढ़ी वाड़ी, ये मुझे शुचे, ये सारा सेटिंग करवाने जा रहा हूँ आज अल्हम्दुलिल्लाह। आज नाई के पास जा रहा हूँ, ठीक है, बार्बर के पास जा रहा हूँ। आप लोगों ने मेरी वीडियो के साथ बने रहना है। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और वीडियो को करते हैं शुरू, ठीक है। अगर आप लोगों ने भी बाल कटवाने हैं जल्दी जल्दी आ जाए मेरे पास और मैं आप लोगों को लिए चलता हूँ नाई के पास ठीक है। ओ हेलो, खैर है तुहानू? आधे कोल आधे उत्थे जिथे रहंदे हो तुसी, आधे नाई कोल जाओ, वाल कटवाओ, शेप करवाओ, अच्छे अच्छे तैयार हो जाओ। सफाई निस्फ ईमान है, ठीक है, निस्फ ईमान है, अद्धा ईमान है सफाई, ठीक है। पूरा ईमान कदों मुकम्मल होएगा जदों तुसी शादी करोगे ठीक है ना, पूरा ईमान मुकम्मल हो जाएगा। कहते ना कि शादी कर लो फिर ईमान पूरा मुकम्मल हो जाता है। दुआ करो मेरी भी जल्दी जल्दी हो जाए कि कुछ भी नहीं ठीक है। तो तुम मेरी वीडियो के नाल बने रहना। तो मैं अगर हो सका तो उत्थे थोड़ा जिहा सीन गिनांगा आदि वीडियो का कि मैं वाल कटवा रहा हूँ, मुझे सेट करवा रहा हूँ, ठीक है ना। तो मेरी वीडियो नाल बने देख सकते हो तुसी। और मैं वाल शाल कटा लेने तो उत्थों की वीडियो मैं ताबर नहीं बनाई कि मैं बंदा थोड़ा जिहा अजीब जिहा लगता जो थोड़ा जिहा फेमस हो जैसे तो लगी सद के करेंगे वीडियो बनाओ वीडियो बनाओ वीडियो बनाओ। आप बड़ा पास वीडियो बनाना तुसी बस मैंने सब्सक्राइब करना है, ठीक है। चेक करो वाल छोटे छोटे हो गए ने, इधू वाल भी छोटे छोटे, इधू भी देख सकते, ठीक है। तो दाढ़ी छोटी करा ली है, ठीक है, मुच्छा भी छोटे छोटे करा ली ने। तो आप हो चुके हम रेडी के वास्ते नहाने वास्ते। हम आप नहाने हैं, उस तो बाद जुमा पढ़ने हैं इंशाल्लाह। जुमे दुआवां मंगने, अल्लाह ताला खैर करेगा इंशाल्लाह। ये अब तैयारी हो रही है जुमे की और ये मैं कपड़े प्रेस कर रहा हूँ और आप देख सकते हैं। और ठीक है, आप लोगों ने मुझे कमेंट में बताना मैं प्रेस सही कर रहा हूँ, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। एक भी सलवट नहीं है ऊपर और बस इस्त्री है और ये कपड़े हैं और मैं ये कर रहा हूँ प्रेस। ये आ गया राइस, ये है मेरा दोपहर का नाश्ता, यानी कि सुबह का नाश्ता मैं दोपहर में कर रहा हूँ। और सुबह की मैंने कोई रोटी नहीं खाई क्योंकि मेरा पेट ख़राब था कल से, ठीक है। तो अब मेरा पेट बिल्कुल खाली है। अब मैं चाह रहा था कि राइस खाऊं। अगर आप लोगों ने मेरे साथ आकर राइस खाने हैं जल्दी से आ जाएं, राइस खाएं। अगर नहीं खाने नहीं तो मैं तो खा रहा हूँ। और धूप बड़ी माशाल्लाह बड़ी प्यारी निकली हुई है। और ये मैंने टोपी इसलिए की हुई है कि मैं अभी नहाया हूँ और ये बाल गीले हैं, मुझे सर में यानी कि ठंडी ठंडी हवा ना लगे, ठीक है। तो आप लोगों ने जुमा पढ़ लिया कि नहीं, आप लोगों ने मुझे लाजमी कमेंट करके बताना है, ठीक है। तो मैं राइस खा लूँ, अगर आप लोगों ने खाने जल्दी से भाग कर आने, नहीं तो मैं तो खा रहा हूँ। ये देखिए व्यास, ये बाइक हो चुका है गंदा थोड़ा थोड़ा, ठीक है। तो गंदा कैसे हो चुका है, मट्टी लग चुकी है। तो मैं सोच रहा था अभी से करूँ साफ़। और ये देखें, ठीक है, ये देखें इसके ऊपर मट्टी, ये देखें इधर मट्टी, और ये जो टायर पर मट्टी लगी हुई है ना, ये तो करने की साफ़ करने की कोशिश करूँगा पर ना हुआ तो फिर ये किसी दिन जब धुलाएंगे तो इसकी मट्टी साफ़ हो जाएगी टायर की। और ये देख सकते हैं आप मरगाड़ के अंदर कितनी मट्टी लगी हुई है। तो मेरा इरादा बन रहा है कि इसे धुलवा ही लें एक दफ़ा, पर क्या पता मैं खुद इसे धो दूँ, ठीक है। तो इसे अब करते हैं फ़िलहाल अभी वक्ती तौर पर साफ़, ठीक है। इसे चमका देते हैं, लश कर देते हैं और ज़बरदस्त कर देते हैं। और आप लोग मेरी वीडियो के साथ बने रहे और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाइक को करते हैं साफ़। अब बाइक को करते हैं बड़े स्टैंड पर लगाते हैं और उसके बाद इसकी सफाई करते हैं, ठीक है। अब आप मेरी वीडियो के साथ
बने रहिए। चलें जी, ये हो गया, बड़े स्टैंड पे लग चुका है, छोटा स्टैंड इसका क्लोज करते हैं और कपड़ा लेते हैं। और इसे ये पड़ा इधर कपड़ा, इसके अंदर जो बाइक के अंदर कपड़ा है वो भी करेंगे। ये पर इसका ये स्पेशल कपड़ा मैंने रखा हुआ है, ठीक है। इसे अच्छी तरह झाड़ लेते हैं। चले जी भैया, ये देखें, ठीक है, ये देखें दाग दाग थोड़े थोड़े आए हैं इसके ऊपर। वैसे साफ़ करने की कोशिश करते हैं, ना हुए तो फिर बाद में इसे पानी से साफ़ कर लेंगे, वो कोई इशू नहीं है। इसे अच्छी तरह साफ़ करते हैं, इसे लश कर देते हैं, चमका देते हैं अच्छी तरीके से, ठीक है। बस आप लोगों को मेरी अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, कमेंट में आकर बता दिया करें मेरी वीडियो कैसी लगती है आप लोगों को, ठीक है ना। और अच्छे तरीके से आज इसे साफ़ करते हैं, इतने दिन हो गए हैं अच्छे तरीके से साफ़ मैंने नहीं किया। ये शीशा भी साफ़ कर देते हैं, ये भी कर देते हैं, ठीक है। ये वाला भी, ये आ गया मडगार्ड, ठीक है, मड गार्ड, इसका फ्रंट मड गार्ड है, ये साफ़ करते हैं, ठीक है ना। आप लोगों को एक इसके 1 to 5 का जो इशू है वो छोटा सा इशू है, वो आप लोगों को दिखाना है और बताना है, ठीक है ना। तो मेरी वीडियो के साथ बने रहें जिन्होंने वो इशू देखना है। क्या पता वो इशू आपकी बाइक के साथ भी ना आ रहा हो, इसलिए मेरे वीडियो के साथ बने रहें। मैं ये सफाई कर लूँ, उसके बाद आप लोगों को इसका इशू बताता हूँ। और ये कीमत भी आप देख लें, ठीक है। ये फ्रंट शाखों का इशू आ रहा है इसका, वो अभी मैं आप लोगों को चेक करवाता हूँ वो क्या इशू है और क्यों आ रहा है, कैसे आ रहा है, वो ठीक होगा नहीं होगा या क्या होगा। जो इसके रिम है ये देखें चमक गया, शीशा हो गया, ठीक है। और ये इधर से देखें, अभी मट्टी लगी हुई है, इधर से अभी करते हैं साफ, देख लें, ठीक है ना। तो साथ साथ ये कर रहे हैं और आप लोगों को वीडियो के साथ मैं दिखाता जा रहा हूँ। तो आप लोग मेरी वीडियो के साथ बने रहें। जी बस आप लोगों को बताता चलूँ, अल्हम्दुलिल्लाह बाइक बिल्कुल साफ़, बिल्कुल नीट क्लीन हो चुका है। और आप लोगों ने इसकी अभी तक आवाज़ नहीं सुनी होगी 2023 मॉडल की, ठीक है। मैं आप लोगों को आज इसकी साउंड टेस्ट करवाऊंगा, इसकी आवाज़ सुनवाऊंगा। आप लोगों ने बताना है कि 2023 मॉडल का साउंड और इसकी आवाज़ कैसी है, ठीक है। अगर आप लोगों को इसकी आज की आवाज़, इसकी साउंड टेस्ट आपको अच्छा लगे मेरी वीडियो में, तो मेरे वीडियो को लाइक लाजमी कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक पेज को आप लोगों ने फॉलो ज़रूर करना है, क्यों। और इसकी वीडियोस बहुत आती रहा करेंगी इंशाल्लाह, नई से नई वीडियोस बनाता रहा करूँगा। इसका फ्यूल, इसका साउंड, इसका मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मैं आप लोगों को इसका रिव्यू करवाता रहा करूँगा। चलें जी, अभी इसका साउंड टेस्ट करते हैं। चाबी इसकी नहीं है, ठीक है, चाबी मैं अंदर से लेकर आता हूँ। टीवीएस आप लोगों को अभी इसका साउंड टेस्ट करवाते हैं, ठीक है। ये लगी चाबी की, ठीक है। और ये देखें, पहले से किक से स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। अभी पहली किक पे इंशाल्लाह स्टार्ट होगा अल्लाह के हुक्म के साथ। ओ ये क्या हुआ, पहले किक पे स्टार्ट नहीं हुआ, हम अभी कर लेंगे, ऐसी भी क्या बात है, ठीक है ना। ओए 2 ऑन पहली किक से स्टार्ट ना होया, फिर देखिए हो जा। ओ देख ले, नवा होंडा 1 to 5 मेरी बेइज्जती कराई जाता है, ये तो गलत गल है, ये तो गलत गल है, ये तो इंतहाई गलत गल है यार। जी इसको स्टार्ट करते हैं बाइक को, तो आप लोगों को इसका साउंड टेस्ट करवाते हैं।
ठीक है व्यूअर्स, आप लोगों को 2023 मॉडल होंडा CG 125 की साउंड टेस्ट, इसकी आवाज़ कैसी लगी आप लोगों ने कमेंट में मुझे लाजमी बताना है। तो ठीक है, आप लोगों से चाहता हूँ मैं इजाज़त। आप लोगों ने मुझे कमेंट में लाजमी बताना है आज की मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। अगर आप लोगों को आज की वीडियो मेरी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और मैं चाहता हूँ आप लोगों से सबसे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अल्लाह हाफिज़, बाय।